कुरान पाक साइंटिफिक आयत 27। कुरान पाक का ऐसा साइंटिफिक मौजजा जिसे पढ़कर वैज्ञानिक के होश उड़ गए। हमारा सूरज जो पृथ्वी से इतना विशाल है, पहले ये इससे भी बहुत विशाल था, अब तो ये उसका आधा ही है। ये घट गया है। एक हिंट से बताऊं तो चांद जैसे पूरे से आधा हो जाता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि सूर्य की कुल उम्र 10 अरब साल के आसपास रहेगी। ये जो सूरज हम देखते हैं, यह एक केमिकल रिएक्शन की वजह से है जो 5 अरब साल से चल रहा है, और एक दिन यह केमिकल रिएक्शन बंद हो जाएगा और सूरज खत्म हो जाएगा। मगर अभी इस रिएक्शन को बंद होने में 5 अरब साल और बाकी है, यानी 5 अरब साल बाद सूरज का अंत हो जाएगा, और इसे सोलर अपेक्स कहा गया, यानी सूरज अपनी मंजिल की तरफ जा रहा है। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह अल यासीन आयत 38 में, और सूरज अपने मुकर्रर रास्ते पर चलता रहता है। ये उस गालिबो दाना का मुकर्रर किया हुआ अंदाजा है, और चांद की भी हमने मंजिलें मुकर्रर कर दी, यहां तक कि घटते घटते खजूर की पुरानी साख की तरह ना हो जाए। मुकर्रर का मतलब एक फिक्स टाइम होता है जो अल्लाह ने खुलकर सूरज के बारे में बताया।